सर्दियाँ शुरू होते ही जिन घरों में खांसी, जुकाम और सर्दी लगने की समस्या होती है, तो वहाँ पे ये काढ़ा घर में होना बहुत ज़रूरी है। जो इसका इस्तेमाल करते हैं, उनको सर्दी, खांसी, जुकाम कभी नहीं होता और बिल्कुल थोड़ी-सी मात्रा में इस्तेमाल करना होता है। इस काढ़े को किस तरह से बनाया जाता है, इसमें आपको 3 चीज़ें चाहिए, दालचीनी का पाउडर, लौंग और सौंठ। ये आप किसी भी पंसारी से ले लीजिए। अच्छा बारीक इसका पाउडर बना लीजिए और थोड़ी-सी मात्रा में जब भी आप चाय या दूध पीते हैं, उसमें थोड़ी-सी मात्रा में इसको डाल कर के पी लीजिए। आप देखोगे, आपको सर्दी, खाँसी, जुकाम पूरी सर्दियों में नहीं होगा और आपकी इम्यूनिटी बहुत अच्छी हो जाएगी।